हेलो फ्रेंड्स, आईटी टेक्निकल जोन में आपका स्वागत है। मैं विनोद जांगड़ा एक बार फिर नए टॉपिक के साथ आज मैं आपको एनसीवीटी फीटर फर्स्ट सेमेस्टर के कंटिन्यू ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन करवा रहा हूं, जिनका पेपर ऑनलाइन होना है कंप्यूटर बेस पे। एज इट इज जो क्वेश्चन आपके पेपर में आने वाले वो क्वेश्चन हम यहाँ कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं। विच स्टैक इज यूज टू फ्रॉम एन आर्क ऑफ ए सर्कल वेव्ड अलोंग वन साइड। ये कह रहा है कि एक सर्कल लगाना है हमें और वन साइड से क्या है, ये वेव्ड किया हुआ है। तो ये कौन सा है, ये आपका रहेगा हाफ मून स्टैक। कौन सा, सी आंसर रहेगा इसका। तो इसका मैं आपको ये फिगर दिखाना चाहता हूँ कि हाफ मून स्टैक कैसा होता है। तो इसमें आगे क्वेश्चन आ रहा है, ये देखिए यहाँ पे, इसको बोलते हैं हाफ मून स्टैक, ठीक है ना। इसका प्रयोग किसी भी गोलाकार चद्र को मोड़ने के लिए हाफ मून स्टैक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। व्हाट इज द नेम ऑफ सपोर्टिंग टूल इन द शीट मेटल वर्क। ये जो आपको ड्राइंग दिखा रहे हैं वो कौन सी है, क्या चीज़ है, कौन सा स्टैक है ये। तो ये स्टैक हम देखेंगे, एचएट भी नहीं है, फैनल नहीं है, हाफ मून भी है, राउंड बॉटम स्टैक है। ये कौन सा है, राउंड बॉटम स्टैक। डी आंसर रहेगा। ये देखिए ऊपर से राउंड है, तो इसलिए हमें क्वेश्चन को सर्च करना है और देखना है कि भी इसका जो डायग्राम है, जो फिगर है, वो क्या बोल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ ज्वाइंट शीट मेटल। कौन सा ज्वाइंट है ये, डबल ग्रूविंग ज्वाइंट है। डी आंसर रहेगा इसका। डबल कैसे है, ये देखिए डबल मोड़ा हुआ है सीट को, किस लिए, ताकि लकीज ना हो, कहीं ना कहीं जोड़ है हमारा वो मजबूत रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। व्हाट इज द मैक्सिमम कटिंग कैपेसिटी ऑफ द स्निप। स्निप के द्वारा, स्निप क्या होती है, एक तरह की कैंची होती है, ठीक है ना। उसके द्वारा पतली शीट कितने एमएम की हम काट सकते हैं। तो ए आंसर रहेगा इसका। 1.2 एमएम की थिकनेस की हम शीट को काट सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। व्हाट इज द नेम ऑफ सपोर्टिंग टूल इन शीट मेटल वर्क। ये देखिए यहाँ पे कौन सा, हाफ मून। यानी हाफ मून का मतलब है अर्ध जो चांद होता है उसकी शेप कैसी होती है। तो ये पहले भी क्वेश्चन आया था, मैंने ये आपको दिखाया था। ये हाफ मून स्टैक है, काफ़ी बार एग्जाम में आता है ये, तो अच्छा क्वेश्चन है ये। विच रिवटिंग टूल इज यूज फ्रॉम द फाइनल शेप ऑफ द रिवट्स। रिवट का जो फाइनल जो शेप हमें देनी है वो कैसी है, मतलब रिवट हमने तैयार कर दी है और उसका जो हेड है वो हमें तैयार करना है। तो क्या अगर रिवट स्नैप का हम प्रयोग करेंगे, रिवट स्नैप का हम प्रयोग करें ताकि उसका जो हेड है वो सही तरह बन जाए। नेक्स्ट देखिए, व्हाट इज द पार्ट्स मार्क एक्स इन ए हेड ऑफ सीरिंग मशीन। ये सीरिंग मशीन है, इसके द्वारा मोटी मोटी चदरें शीट काटी जाती है। तो एक्स का जो निशान जो लगा हुआ है वो क्या चीज़ है, ठीक है ना। तो ये अपर ब्लेड, आपका कौन सा ब्लेड है, अपर ब्लेड है ऊपर का। नीचे का कौन सा होगा आपका, लोअर ब्लेड। कौन सा ब्लेड है लोअर, ये वाला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। व्हाट इज द टूल मार्क एक्स एंड रिवटिंग। ये जो एक्स वाला निशान जो लगा हुआ है वो क्या चीज़ है, वो आपका कोकिंग टूल है। कौन सा है, कोकिंग। कोकिंग टूल का प्रयोग कब करते हैं, जब दो सीटों को हम रिवट के द्वारा जैसे जोड़ दिया गया है, फिर भी ये किनारा थोड़ा बहुत उठ जाता है या रिवट का भाग अगर उठ जाता है तो उसको दबाने के लिए हम क्या काम करेंगे, कोकिंग टूल का हम प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विच टूल यूज फॉर मेक फ्लूड टाइट ज्वाइंट बाई प्रेसिंग इन द रिवट एज प्लेट्स। रिवटेड एज प्लेट जो लिखा हुआ है यहाँ पे, ये हम फुलरिंग टूल के द्वारा करें। किसके द्वारा, फुलरिंग टूल। 39 नंबर क्वेश्चन में देखिए ये फुलरिंग टूल है, ठीक है ना। ये कह रहा है जो फ्लूड टाइट्स ज्वाइंट जो हम करेंगे प्रेशर के द्वारा, तो कहीं ना कहीं थोड़े बहुत प्लेट है वो उठ जाती है। देखिए यहाँ पे क्लियर किया हुआ है। तो ये फुलरिंग टूल है। कुकिंग और फुलरिंग में अंतर देख लीजिए क्या है, ठीक है ना। अंतर मैं बता देता हूँ। जो कुकिंग जो टूल होता है वो ऐसे होता है और जो फुलरिंग जो टूल होता है वो आगे से बिल्कुल सुकेर जैसा होता है। तो ये दोनों में अंतर है।
अच्छा, विच मेटल इज ए वेरी सॉफ्ट एंड हैवी इन द शीट ऑफ मेटल वर्क्स। तो ये कह रहा है सॉफ्ट है और हैवी है, तो वो हमारा लेड होता है। ठीक है ना, लेड क्या होता है, ये सॉफ्ट भी होता है और हैवी दोनों होता है ये। ठीक है ना, काफ़ी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेम द टूल मार्क एक्स रिवटिंग। जो एक्स का जो निशान लगा ये मैंने बताई दिया आपको, फुल रिंग है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं यहाँ पे, नेम द टूल यूज मेक फ्लूट टाइट ज्वाइंट इन ए रिवटिंग। ठीक है ना, तो हम जब रिवटिंग करेंगे तो जो ज्वाइंट को टाइट करेंगे तो उसके लिए हम क्या प्रयोग करेंगे, रिवट स्नैप का प्रयोग करेंगे। रिवट स्नैप का प्रयोग पहले भी एक क्वेश्चन आया, रिपीट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द नेम ऑफ टूल यूज टू कट यानी थिकनेस थिंकर शीट के लिए हम जो मोटी जो शीट होती है वो किसके द्वारा काटेंगे। ठीक है ना, तो ये हम किसके द्वारा कहें, बेंड स्निप भी नहीं है, लीवर शेयर के द्वारा काटेंगे। किसके द्वारा काटेंगे, मोटी जो शीट है ना, ये कह रहे हैं थिंक मीन्स क्या होता है, मोटी शीट। मोटी शीट को काटने के लीवर शेयर के द्वारा, शेयर मशीन होती है उसके द्वारा हम काटेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन का, व्हाट इज द स्टेक यूज मेकिंग शार्प बेंड। ठीक है ना, ये कह रहा है कि भी हमें 90 डिग्री पे कोई शीट को मोड़ना है, ऐसे मोड़ना है, उसके लिए कौन सा स्टैक यूज करेंगे, फैनल स्टैक। तो ये वाला है, कौन सा है, फैनल। जो ए है वो ये वाला फैनल है, ये तो हो नहीं सकता। दूसरा कौन सा, हमारा एचट है। ठीक है ना, इसका राइट आंसर क्या रहेगा, बी रहेगा। तो इस तरह हमें क्लियर करना है। ये कौन सा स्टैक है, ये आपका फैनल स्टैक है, सी आंसर रहेगा। इसका प्रयोग शंकुआकार में शीट को मोड़ने के लिए या कीप बनाने के लिए फैनल स्टैक का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, विच फ्लैक्स यूज फॉर सोल्डरिंग इन टीन शीट के लिए। तो ये पूछ रहा है जो टीन की जो शीट होती है, फ्लैक्स यूज फॉर सोल्डरिंग टीन शीट के लिए हम क्या प्रयोग करेंगे। तो इसका आंसर रहेगा डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, व्हाट इज द सीम यूज इन ए शीट मेटल ज्वाइंट फॉर रूफिंग एंड प्लानिंग। तो इसके लिए क्या प्रयोग करेंगे हम, सीम क्या चीज़ होती है, जैसे मान लो ये शीट है और इसके ऊपर ये जो शीट है, इसको दोनों को मोड़ देंगे तो वो सीम कहलाएगी। ठीक है ना, तो इसके अंदर क्या रहेगा हमारा, ए आंसर रहेगा, लैप सीम है। कौन सी है, लैप सीम। पैनलिंग, ये क्या है, रूफिंग इन पैनलिंग, वही एक दूसरे के अंदर यूज शीट को फंसा के किया गया है, तो हम क्या बोलेंगे उसको, लैप सीम। ए आंसर रहेगा इसका। व्हाट इज द रिवट इंटरफेस। तो ये क्या रहेगा इसका, ये क्या है, ये आपका सी आंसर रहेगा, लेंथ टू फ्रॉम द हेड। ये कह रहा है व्हाट इज द रिवट इंटरफीरियस, यानी जब हम रिवट किसी, जैसे मान लो ये प्लेट है, 2 प्लेट है, इसमें हमें रिवट लगानी है। इस रिवट को लगाने के लिए इनमें से ये पूछ रहा है भी डायमीटर, हम डायमीटर के अनुसार रिवट लेंगे या मोटाई के अनुसार लेंगे या लंबाई के अनुसार लेंगे। किसके अनुसार, जब ये हेड बनेगा ना। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं, तो प्लीज़ आप इसको अधिक से अधिक शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन का बटन भी आप प्रेस करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।